ये है रॉयल क्लच RK-R75 मैकेनिकल कीबोर्ड एंड नाम से ही पता चल रहा है कि ये एक 75% साइज वाला कीबोर्ड है विद 81 कीज, मतलब नम पैड नहीं है। वायर्ड कनेक्शन के लिए टाइप सी डिटैचेबल केबल मिलता है। वॉल्यूम नॉब दिया हुआ है फॉर क्विक कंट्रोल्स एंड स्विचेस दो ऑप्शन में अवेलेबल है, सिल्वर और ब्राउन। जो भी आपके टाइपिंग स्टाइल को सूट करे उसके साथ जा सकते हो। ये वाला ब्राउन है। मैक और विंडोज दोनों के साथ कंपैटिबल है एंड RGB लाइटिंग्स, ऑफ कोर्स 16 प्लस प्रीसेट्स मिलते हैं। फंक्शन के साथ बैकस्लैश दबा के आप चेंज कर सकते हो। एंड सबसे खास बात, हॉट स्वैपेबल स्विचेस हैं तो आप स्विचेस चेंज कर सकते हो। 5 लेयर्स ऑफ गैस्केट स्ट्रक्चर दिया है साउंड एब्जॉर्प्शन के लिए एंड रियलिटी में इसकी साउंड कुछ ऐसी है। इसके बारे में और जानने के लिए नीचे क्लिक करके आप फुल वीडियो देख सकते हो।